नारद जी तपस्या करते रहते हैं। उनकी तपस्या से इंद्र का सिंहासन हिल जाता है। जैसा कि आप लोगों ने कथाओं में सुना है, टीवी पर देखा है और मोबाइल पे हमेशा मोबाइल पे जो आता है उसमें भी देखते हैं। इंद्र हमेशा डरता रहता है कि हमारा राज सिंहासन चला न जाए। नारद की तपस्या से इंद्रलोक में हलचल मच गई है। इंद्रलोक की दशा, आप लोग हमारे साथ साथ इंद्रलोक पहुंचे और देखें इंद्र की दशा क्या है। राम कथा शशि किरण समाना, राम कथा शशि किरण क्या हुआ? कौन है जो मेरे सिंहासन की तरफ आ रहा है? मैं ध्यान से देखता हूँ। अरे ये मैं क्या देख रहा हूँ कि नारद मेरे सिंहासन के लिए तपस्या कर रहे हैं। हे देवराज, आप चिंता न करें। जब तक यह सेवक आपका है, आपको सिंहासन करने की चिंता न करें। मैं अभी जाकर नारद की तपस्या को भंग कर दूंगा। आप हमें आदेश करें। हे कामदेव, हमको तुमसे यही आशा थी। तुम तुरंत जाकर नारद की तपस्या को खंडित कर दो, नहीं वह कुटिल नारद हमारे सिंहासन पर विराजमान हो जाएगा।